रात का टाइम, बच्चा बिस्तर पर लेटा होता है। अचानक छत से आवाज आती है, टक टक टक। बच्चा डरते हुए बोलता है, ऊपर कौन है? आवाज जवाब देती है, मैं हूँ। बच्चा कांपते हुए पूछता है, भूत? आवाज बोलती है, नहीं, तेरी नींद। बच्चा गुस्से में बोलता है, तो वापस क्यों नहीं आती? आवाज, मोबाइल छोड़ देगा तब। बच्चा, ये हॉरर नहीं, सच्चाई है। मेरी इतनी मेहनत के लिए आप एक लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि गरीब आदमी का भला हो जाए।